पाकिस्तान की आवाम, ये तो एक छोटी सी झलक थी। हकीकतन पाकिस्तान में रहने का अंजाम इससे भी बुरा होगा। एक दिन ऐसा आएगा, अगर यही हुक्मरान हमारे ऊपर मुसल्लत रहे, तो हमें पाकिस्तान में पैदा होने पर भी डर लगेगा। हमारी रूह भी कांप जाएगी कि अगर पाकिस्तान में हमें पैदा होना ही था तो अल्लाह ताला हमें कभी पैदा ही ना करता। और अब दुआ है कि अल्लाह ताला इन डूबने वालों को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे और इनके लवाहिकीन को सब्र जमील पर अजर अज़ीम अता करे। आमीन।